गाइस ये हैं, देखो एक बार कितने बड़े बड़े साइज के मॉन्स्टर बलून्स हमारे पास में। सिंपली क्या करेंगे, ये जो रोड रोलर है जो कि आप देख सकते हो इतना लाउड है, इसका जो साइलेंसर है वो अपने आप में क्या चीज है, इसके ऊपर लगाएंगे गाइस मॉन्स्टर बलून्स को और फिर देखते हैं क्या होता है।